गाइस तो रिमाइंडर एंड थ्योरम में ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा है, कई बार एग्जाम में सीडीएस सीजीएल हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो इस टाइप का क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, जैसे दे रखा है 69 की पावर 16, तो उसको 68 से डिवाइड करना है, तो हमारा रिमाइंडर फाइंड आउट करना है। तो हम क्या करेंगे, नीचे 68 है और ये 69 है, तो हम इस 69 को डिवाइड करेंगे तो जानते हैं 68 है, ये 69 है, तो एक रिमाइंडर बचेगा। तो ए की पावर 69, इसको ऐसे ही लिख देते हैं, ये हो गया 68। हमको पता है कि ए की पावर को कितना हो भी बड़ी संख्या हो, उसका मान हमेशा एक ही आता है, तो 1/से 68 हो गया। हम देख रहे हैं एक जो है 68 से बहुत छोटा है, तो इससे आगे हम इसको डिवाइड नहीं कर सकते, तो हमारा रिमाइंडर जो आएगा वो एक ही आएगा। तो यही हमारा आंसर हो गया। इसका आंसर आप लोगों को बताना है। अगर